अरे बाप रे दोस्तों, इस लड़के की मुंह पे मकड़ी काट लेता है तो ये लड़का तुरंत डॉक्टर के पास जा पहुंचता है। डॉक्टर देखते हैं कि लड़के के मुंह पर कीड़े काटकर अंदर घुस चुके हैं। फिर डॉक्टर एक बूंद डाल देते हैं जिससे सारे कीड़े बाहर निकलने लगते हैं। चिमटे से एक एक कर कीड़ों को निकल लेते हैं, लेकिन लड़के को बहुत दर्द हो रहा होता है तो डॉक्टर उसको समझता है कि कीड़े किस तरह उसके होठों को काट चुके हैं। फिर लेजर लाइट पकाकर मरहम लगा देते हैं। आगे देखने से पहले माता रानी का नाम लेकर वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर लड़का ठीक हो जाता है।